तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। और आज की वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है, तो इस वीडियो को स्किप मत करना। आज की खास बात यह है कि आज हम लड़की बनकर लोन वुल्फ में करने वाले हैं बंदों के साथ प्रैंक। अगर आप वीडियो में नए हो तो लाइक करना, बेल आइकन दबाना ना भूलना। चलो ठीक, इसी वीडियो में रोल लूँगा गाइस, तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी से लड़की बन जाते हैं। तो हम बन चुके हैं गाइस लड़की। इसी कपड़े यार अच्छे नहीं लग रहे मुझे, तो कपड़े चेंज कर देते हैं। तो गाइस हम कपड़े चेंज कर चुके हैं, तो टाइम वेस्ट ना करके हम मैच स्टार्ट कर देते हैं। तो देखते हैं बंदों का रिएक्शन क्या होगा। हमारा ये है कि हम 4 राउंड जोन में जाके मरेंगे और 4 राउंड में कमबैक करेंगे गाइस। तो ये वीडियो गलती से भी स्किप मत करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। हम आ चुके हैं गेम के अंदर। देखते सामने कौन आया। हम ले चुके हैं डेजर्ट ईगल। वो बंदे से करेंगे हम टीम अप। चलो ठीक है गाइस, तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और मैं इसी वीडियो रोज़ लाते रहूँगा गाइस। और आप मुझे कमेंट करना मैं कौन कौन से चैलेंज करूँ गाइस। तो बंदा आ गया सामने। टीम अप भाई, टीम अप, टीम अप, टीम अप, टीम अप गाइस। बंदा मारने दे। टीम अप, टीम अप भाई, टीम अप, टीम अप। हाँ भाई, ये बंदा हमसे टीम अप कर रहा है। चलो ठीक है। अच्छा, इसको हम जोन में जाके कुछ राउंड दे ही देते हैं गाइस। ये क्या कर रहा है गाइस। टीम अप। हाँ भाई, टीम अप, टीम अप, टीम अप कर रहा है भाई। क्या गाइस, ये करना क्या चाहता है। टीम अप भाई, टीम अप, टीम अप, टीम अप, टीम अप। ओ, ये लेटने का बोल रहा है। और ये क्या कर रहा है। छी, ये क्या कर रहा है। अब मैं इसको मार दूंगा गाइस। हम मेरे को नहीं करना है ऐसा प्रैंक व्रैंक बंदे के साथ। मारूंगा इसको। अरे वो एक ही जगह लेटा रहे भाई, एक ही जगह लेटा रहे। लेट के मारूंगा गाइस मैं इसको। बस हमें मार नहीं दे, मार नहीं दे, मार नहीं दे, मारने दी। मार दिया गाइस, इसने हमें मार दिया। अब हम इसको दिखाएंगे कमबैक क्या होता है गाइस। तो गाइस, ये जो बंदे होते हैं ना, इन लोगों की निगाहें बहुत ख़राब होती है गाइस। मुझे ये बंदे की आदत बिल्कुल अच्छी नहीं लगी गाइस। अब इसको मैं मारूंगा। हेड ही मारना है गाइस इसको डेजर्ट से मेरे को। इसको मारो। ये टीम अप तो नहीं कर रहा ना गाइस। चंडीगढ़ जानवर ऐसी हरकतें करेगा। ले लोली मोड देख। इसी के साथ हम 1 राउंड जीत चुके हैं। देखते हैं सामने वाला बंदा क्या करेगा, क्या कौन सी गन लेता है गाइस। और आप नए हो तो चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना जरूर ना भूलना दोस्तों। कोई बात नहीं गाइस, हम अगले दिन प्रैंक करेंगे ऐसे बंदों के साथ लड़की बनकर। तो यूएमपी ले ली गाइस इसने। चल के इसको मारते हैं पहले। हमको वही इसको 1-5 से हराना है गाइस हमें। या ले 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 ले। वही इसकी पूरी छाती में गोली भर दूँगा आज तो मैं। कहाँ है ये। आया गाइस, तो हम इसे मार चुके हैं। तो जैसे हम 1-2 से हारा चुके हैं गाइस। विक्ट्री हो चुकी है हमारी। तो गाइस, मैं आपके लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना गाइस प्लीज़। चलो इसको मारते वापस से। अभी मैंने इस गेम में बूया कर लिया, तो गाइस एक लाइक तो बनता है गाइस। ठीक है, आया भाई। ये क्या हो रहा। मैं गया भाई, मैं गया। बोला था गया मैं। बस ये इमोट दिखा रहा भाई। इमोट इमोट इमोट। इसको मारने का इमोट दिखाऊंगा मैं भी अब। मुझे बहुत गुस्सा आ गया अब गाइस। तो चलो ठीक है, अब मारते हैं हम इसको। तो हम ले लेंगे AC-18। चलो ठीक है, मारते हैं इसको गाइस। गुस्सा आ रहा है मेरे को उस पर। तो लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना गाइस। इस बार तो हम बूया निकालेंगे गाइस को। क्या हो गया गाइस, एलिमिनेट हो गया। अरे गाइस, ये हमको बूया दे गया गाइस, बूया दे गया। लगता है हमको रिक्वेस्ट भेजेगा गाइस। ये रिक्वेस्ट भेज सकता है गाइस हमको ये। चलो हम ही रिक्वेस्ट भेज देते इसको। हमने रिक्वेस्ट भेज दिया गाइस इसको। देखते गेम में आता है कि नहीं। चलो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना। देखते हैं आया कि नहीं। आ गया भाई, ये लोबी आ गया, लोबी के अंदर आ गया गाइस। क्या है गाइस, ये आ गया गाइस। इसको हाई भेजते हैं। तो गाइस, मैं जैसे ही लिखने जाता हूँ वैसे ही खुद ही क्लिक हो जाता है। तो अच्छी वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना। और हम ऐसी रोज़ वीडियो लाएंगे, तो धुरंधर गेमिंग को लाइक करे एंड सब्सक्राइब करे। तो सब्सक्राइब भी कर लेना अपने भाई को।